दोस्तों कफ वाली खांसी हो रही हो या सर्दी वाली खांसी हो रही हो, खराश वाली खांसी हो रही हो, सूखी खांसी हो रही हो या लगातार चलने वाली खांसी हो, ऐसे समय में डॉक्टर्स के द्वारा कॉप्सिल्स कफ सिरप दी जाती है। तो दोस्तों कॉप्सिल्स कफ सिरप कितनी तरह की आती है? तो कॉप्सिल कफ सिरप प्लेन कफ सिरप आती है, कॉप्सिल कफ सिरप ड्राई कफ सिरप आती है, कॉप्सिल डीएक्स कफ सिरप आती है, कॉप्सिल व्हीट कफ सिरप आती है, कॉप्सिल नेचुरल कफ सिरप आती है। तो दोस्तों इन सभी दवाओं के बारे में यदि आपको संपूर्ण जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। पूरी जानकारी लें, पूरा वीडियो देखें और स्वस्थ रहें।